Friends, I am Ashutosh and you are watching. You are welcome to my online classes. बच्चों, इसके पहले मैं जो इंग्लिश के ऑनलाइन क्लासेस ले रहा हूँ, जो अभी तक मैंने लिया, वो 6 क्लास या 6 क्लास के ऊपर और 10th क्लास तक के बच्चों के लिए है। लेकिन कुछ बच्चे कमज़ोर होते हैं, स्लो लर्नर होते हैं। कमज़ोर कहने का मतलब स्लो लर्नर होते हैं। ऐसे बच्चों के लिए मैं एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें स्लो लर्नर जो बच्चे हैं उनको सीखने का मौका मिलेगा। उनकी इंग्लिश लैंग्वेज की 4 चीज़ें कमज़ोर होती हैं। जो इंग्लिश ग्रामर है वो तो आप वहाँ से पढ़ लेंगे, लेकिन जनरल सामान्य चीज़ें जो हर सब्जेक्ट की, हर लैंग्वेज की होती हैं, तो उनकी सुनने की क्षमता वो कम होती है। सुनने का जो स्किल है वो कम होता है। अब बोलने का जो स्किल है वो भी कम होता है। फिर पढ़ने का जो स्किल है वो भी कम होता है, और लिखने का जो स्किल है वो भी कम होता है। मतलब वो अच्छे से शब्दों को सुन नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं, अच्छे से बोल नहीं पाते हैं, अच्छे से पढ़ नहीं पाते हैं, और अच्छे से लिख भी नहीं पाते हैं। तो वो सही कर सकें, इसीलिए मैंने यह सीरीज़ स्टार्ट किया है। और इस सीरीज़ का नाम है इंग्लिश की LSRW। इंग्लिश की LSRW। जिन बच्चों को इससे लाभ उठाना हो वो हमारे ऑनलाइन क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। वो हमारे YouTube चैनल पर आएँ और वहाँ पे आप वीडियो के बगल में आपको प्लेलिस्ट देखेगा। उस प्लेलिस्ट को मैंने कैटेगराइज करके रखा है। आपको उसमें हिंदी के वीडियोस देखने हैं तो हिंदी के मिलेंगे, इंग्लिश के वीडियोस, इंग्लिश ऑनलाइन क्लासेस वो मिलेंगे, साइंस के मिलेंगे, संगीत जो भी सीखना है आपको, वहाँ मैंने उसको कैटेगराइज करके रखा है। तो चलिए आज से नई सीरीज़ शुरू करते हैं। यह पार्ट 1 सीरीज़ है इंग्लिश की LSRW, ताकि बच्चे का लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग एंड राइटिंग स्किल को बेहतर किया जा सके। यहाँ मैं ABCD अभी फ़िलहाल नहीं सिखा रहा हूँ, और साथ ही साथ मैं यह भी नहीं सिखा रहा हूँ कि C या K से क बनता है, ठीक है, KS से ख बनता है। ये मैंने आपको सिखा दिया है। ये आप अच्छे से पढ़ लें, रोज़ देखें। अभी मैं शब्दों से शुरुआत करूँगा, तो कुछ राइमिंग वर्ड्स हैं, उसके बारे में आज बिगिनिंग करते हैं, ठीक है। आज मैं आपको बताऊंगा कि जब किसी शब्द में ए रहे, जब किसी शब्द में ए रहे तो उसकी ध्वनि, उसकी आवाज़, उसका जो एक्सेंट है, ठीक है, वो आपका कैसे आएगा। यहाँ से शुरुआत करते हैं। जैसे आएगा कैसे, सो आप देखें। यहाँ पे एक वर्ड लिखा है DARK, दैट इज़ डार्क, ठीक है। मीनिंग आप अपने डिक्शनरी में खोजना, ठीक है, कुछ एक के मैं बता दूंगा, वो डार्क मीनिंग समझिएगा। फिर है बार्क, देखिए बार्क, डार्क, ये की मात्रा मैं सिखा चुका हूँ हिंदी में, वही मात्रा यहाँ पे यूज हो रही है। डार्क, बार्क, ये राइमिंग वर्ड्स, ठीक है। हार्ड, इसमें भी आ है, जिस इसमें आएगा, ओके। कार्ड, वाट, गार्ड, लार्ज, सब में आप देखेंगे मुंह जो है की मात्रा जैसे हो जाएंगी। डार्क, बार्क, हार्ड, कार्ड, वाट, गार्ड, लार्ज, ये सब में की आवाज़ आ रही थी। अब देखें बच्चों, यहीं पे वही अक्षर है, वही लेटर है, ए ही है यहाँ भी, लेकिन यहाँ भी ए ही है, आप देखें। ये क्या आपको मैं सिखाने जा रहा हूँ, साउंड ऑफ ए। इसमें भी साउंड ऑफ ए, लेकिन आवाज़ कैसी आ रही थी, जैसे। अभी आवाज़ आएगी ऐ की मात्रा सिखा चुका हूँ, हाँ, कैसा जैसे होता है ना, उसी तरह। आप देखें MAD, मैड, इसको मैं लिखना चाहूँगा, देखिए ऐसे होगा, मैड, ओके। आगे देखें MAT, मैट, मतलब ऊपर में डबल आकार, 2 फुलझड़ी ऊपर में। मैट, रैट, मेरे साथ दोहराएंगे, हैट, कैट, सैट, चैट, बैट, दैट, डैड, हैड, टैंक,
बैंक, सैंग, डैंग, हैंग, गैंग, बैंग, बैक। आपने क्या देखा, सब में ऐ की मात्रा आ रही थी, ऐ और वहाँ पे आ रहा था आ। एक बार चलिए फिर से दोहरा दें। डार्क, बार्क, हार्ड, कार्ड, वाट, गार्ड, लार्ज। और यहाँ पे ऐ की मात्रा आ रही थी। मैड, मैट, रैट, हैट, कैट, सैट, चैट, पैट, दैट, डैड, हैड, टैंक, बैंक, सैंक, डैंक, हैंग, गैंग, बैंग और बैक। बच्चों, उम्मीद है यह आपके लिए ज़्यादा लाभदायक होगा, इसलिए मैं बोलूँगा, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जो बच्चे स्लो लर्नर हैं, इस सीरीज़ को, जो कि पार्ट 1 सीरीज़ था किसका, इंग्लिश की LSRW, इस सीरीज़ को ज़रूर देखें। जहाँ तक हो सकेगा इस पार्ट को मैं 10, 20, 30, 40 जहाँ तक ले जा सकूँगा इसको मैं ले जाऊँगा। और उम्मीद है दोस्तों, उम्मीद है बच्चों, ये आपका जो सीखने का लेवल है वो ज़रूर आपका लर्निंग लेवल ऊंचा होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले दिन फिर आएंगे साउंड ऑफ ए पर ही, क्योंकि साउंड ऑफ ए अभी फिनिश नहीं हुआ है। अभी साउंड ऑफ ए में मैंने दिखाया कि इन शब्दों में कैसे आ की आवाज़ आती है, और इन शब्दों में साउंड ऑफ ए में ही है, लेकिन इसमें कैसे ऐ की आवाज़ आती है। ठीक है, तो अगले दिन भी साउंड ऑफ ए ही रहेगा, लेकिन वहाँ एक अलग तरह की आवाज़ आएगी, उसको मैं अगले दिन सिखाऊंगा। ठीक है, थैंक यू बच्चों।